हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाना सीखेंगे पॉपकॉर्न एट होम। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए। पॉपकॉर्न बनाने के लिए हमको मक्के के दाने चाहिए और थोड़ा सा मक्खन चाहिए और नमक। पॉपकॉर्न बनाने के लिए हम मक्के के दानों को एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसके ऊपर अकॉर्डिंग टू टेस्ट हम सॉल्ट डाल देंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा उसमें मक्खन यानी कि बटर ऐड कर देंगे और उसको एक कांच के कंटेनर से ढक देंगे, जिससे जब पॉपकॉर्न बने तो वो बाहर ना निकले, हमारे कंटेनर में ही रहे। और उसे सिर्फ 3 मिनट के लिए हम माइक्रोवेव कर देंगे। मैंने 3 मिनट के लिए माइक्रोवेव पे लगा दिया है। आप देख सकते हैं सिर्फ 3 मिनट में मेरे पॉपकॉर्न कितने अच्छे बन के रेडी हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, हेल्दी है, हाइजीनिक है।